बड़हंस महला पहला, कर है दया तेरा नाम वखाना, सब उपाय आप आपे सर्व समाना, सर्व समाना आप तू है, उपाय धंधे लाया, एक तुझ ही किए राजे, एक ना भिक भवाया, लोभ मोह तुझ किया, मीठा इत भर्म भुलाना, सदा दया कर है आपनी, ताम नाम वखाना, नाम तेरा है सच्चा, सदा मैं मन भाना, दुख गया सुख आया समाना, गावन सुर नर सुगण सुजाना, सुर नर सुगण सुजान गाव है, जो तेरे मन भाव है, माया मोहे चेतह नाही, अहिल्ला जन्म गवाव है, एक मूड मुग्ध ना चेतह है, मूले जो आया तिस जाना, नाम तेरा सदा सच्चा, सोय मैं मन भाना, तेरा वक्त सुहावा, अमृत तेरी वाणी, सेवक सेवह भाव कर लागा, साऊ प्राणी तिन्ना लागा, जिन्नी अमृत पाया, नाम तेरे जोई राते, नित चढ़ सवाया, एक कर्म धर्म ना हुए, संजम जमना एक पछाणी, वक्त सुहावा सदा तेरा अमृत तेरी वाणी, हाउ बलिहारी साचे नावे, राज तेरा कब है न जावे, राजो ता तेरा सदा निश्चल, एह कब है न जावे, चाकर ता तेरा सोए होवे, जो सहज समावे, दुश्मन ता दुख ना लगे, मूले पाप नेड़ न आवे, हाउ बलिहारी सदा होवा, इक तेरे नावे, हे परमात्मा मुझ पर दया करो, ताकि तेरे नाम का जाप करता रहूं, तूने स्वयं ही सारी दुनिया पैदा की है, और तू स्वयं ही सब जीवों में समाया हुआ है, तू खुद ही सब जीवों में समाया हुआ है, और तूने ही उन्हें पैदा करके जगत के धंधों में लगाया हुआ है, किसी को तूने स्वयं ही बादशाह बनाया हुआ है, और किसी को भिखारी बनाकर दर दर पर भिक्षा मांगने के लिए भटका रहा है, लोभ एवं मोह को रचकर इतना मीठा बना दिया है कि इस भ्रम में फंसकर दुनिया भटक रही है, हे प्रभु मुझ पर सर्वदा ही दया करो, क्योंकि तेरे नाम का जाप करता रहूं, हे जग के रचयिता तेरा नाम सदा सत्य है, और यह हमेशा ही मेरे मन को भला लगता है, मेरा दुख नाश हो गया है, तथा सुख मेरे हृदय में आकर समा गया है, हे परमेश्वर देवते मनुष्य विद्वान एवं बुद्धिमान मनुष्य तेरा ही गुणगान करते हैं, जो तेरे मन को अच्छे लगते हैं वही देवते नर विद्वान एवं चतुर मनुष्य तेरा यशोगान करते हैं, माया के मोह में मुग्ध हुए व्यक्ति परमात्मा को याद नहीं करते, और अमूल्य जीवन व्यर्थ ही गवा देते हैं, कुछ विमूढ़ एवं मूर्ख लोग कदापि ईश्वर को समरण नहीं करते, उन्हें यह ध्यान नहीं कि जो जन्म लेकर दुनिया में आया है उसने जीवन छोड़कर अवश्य चले जाना है, हे जग के मालिक तेरा नाम सदैव सत्य है, और वह मेरे मन को हमेशा मीठा लगता है, हे सच्चे परमेश्वर वह समय बहुत सुहावना है जब तेरी आराधना की जाती है, और तेरी वाणी अमृत समान है, तेरे सेवक प्रेम पूर्वक तेरी सेवा भक्ति करते हैं, और उन प्राणियों को तेरी सेवा भक्ति का स्वाद प्राप्त हुआ है, केवल वही प्राणी परमात्मा की सेवा भक्ति का स्वाद प्राप्त करते हैं जिन्हें नाम अमृत की देन प्राप्त हुई है, जो जीव तेरे नाम में लीन है वह नित्य ही प्रफुल्लित होते रहते हैं, कुछ लोग जो एक परमात्मा को नहीं पहचानते उनसे कर्म धर्म एवं संयम की साधना नहीं होती, हे परमेश्वर वह समय हमेशा सुहावना है जब तेरी आराधना की जाती है, और तेरी वाणी अमृत समान है, हे परमेश्वर मैं तेरे सत्य नाम पर न्योछावर हूँ, तेरा शासन
कदापि नष्ट नहीं होता। तेरा शासन सदैव अटल है, यह कदापि नाश नहीं होता, अर्थात अनश्वर है। तेरा तो वही सच्चा सेवक है जो सहज अवस्था में लीन रहता है। कोई दुश्मन एवं दुख मूल रूप से उसे स्पर्श नहीं करते और ना ही पाप उसके निकट आते हैं। हे परमेश्वर, मैं एक तेरे नाम पर सर्वदा कुर्बान जाता हूँ। जुग जुगंतर भक्त तुम्हारे कीर्त कर है स्वामी तेरे द्वारे। जप है ता सच्चा इक मुरारे, सच्चा मुरारे ताम जप है जाम मन फसावह। भरमो भुलावा तुझ है किया जम एह चुकावह। गुर प्रसादी कर है कृपा लेह जम है उबारे। जुग है जुगंतर भक्त तुम्हारे बड़े मेरे साहिब अलख अपारा। क्यों कर करूं बेनती हौ आख न जाना, नदर करहता साच पछाना। साचो पछाना ताम तेरा जाम आप बुझावह। दुख भूख संसार किए सहसा इक चुकावह। बिनवत नानक जाए सहसा बुझे गुर बिचारा। बड़ा साहिब है आप अलख अपारा, तेरे बके लोयन दंत रिसाला। सोहने नक जिन लंबड़े बाला, कंचन काया सोने की ढाला। सोवन ढाला कृष्ण माला, जप है तुसी सहेलियो। जम द्वार ना उह खड़िया सिख सोहन सहेलियो। हंस हंसा बग बग्गा लहे मन की जाला, बके लोयन दंत रिसाला। तेरी चाल सुहाबी मधुराड़ी वाणी, कुह कल को कीला तरल जुआनी। तरला जुआनी आप भाणी इच मन की पूरिये। सारंग जू पग धरे ठीम ठीम आप संधूरे। श्री रंग राती फिरे माती उदक गंगा वाणी। बिनवंत नानक दास हर का तेरी चाल सुहाबी मधुराड़ी वाणी। हे हरि, युग युगांतरों से तुम्हारे ही भक्त हुए हैं। वे तेरे द्वार पर खड़े होकर तेरी ही कीर्ति करते रहे हैं। वे एक सत्य स्वरूप मुरारी का ही भजन करते हैं और सच्चे मुरारी का तभी भजन करते हैं जब वे उसे अपने मन में बसा लेते हैं। यह भ्रम अर्थात संशय का भुलावा जो तूने खुद ही पैदा किया है तू इसे दूर कर देता है। गुरु की कृपा द्वारा मुझ पर भी कृपा करो और मुझे यम से बचा लो। हे हरि, युगो युगांतरों से तुम्हारे ही भक्त तेरी महिमा कर रहे हैं। हे मेरे सर्वोच्च परमेश्वर, तू अलक्ष्य एवं अपार है। मैं किस तरह तेरे समक्ष प्रार्थना करूं? मैं नहीं जानता कि मैं किस तरह प्रार्थना करूं। यदि तुम मुझ पर कृपा दृष्टि करो तो ही मैं सत्य को पहचान सकता हूं। मैं तेरे सत्य को तभी समझ सकता हूं यदि तुम स्वयं मुझे सूझ प्रदान करोगे। दुख एवं भूख तूने ही दुनिया में रचे हैं और इस चिंता तनाव से मुझे मुक्त कीजिए। नानक प्रार्थना करते हैं कि मनुष्य की चिंता तनाव तभी दूर होता है यदि वह गुरु की शिक्षा को समझ ले। वह महान परमात्मा आप ही अलक्ष्य एवं अनंत है। हे पूज्य परमेश्वर जी, तेरे नयन अत्यंत सुंदर हैं और तेरे दांत भी अनूप हैं। जिस परमात्मा के बड़े लंबे केश हैं उसकी नाक बहुत सुंदर है। तेरी कंचन काया स्वर्ण रूप में ढली हुई है। हे मेरी सहेलियों, स्वर्ण में ढली हुई उसकी काया एवं कृष्ण वर्ण जैसी माला उसके पास है। उसकी आराधना करो। हे सहेलियों, यह उपदेश ध्यान पूर्वक सुनो कि उसकी आराधना करने से यमदूत तुम्हारे द्वार पर खड़ा नहीं होगा। तुम्हारे मन की मैल निर्वृत हो जाएगी और साधारण हंस से सर्वेष्ठ हंस बन जाओगे। हे पूज्य परमेश्वर, तेरे नयन अत्यंत सुंदर हैं
और तेरे दांत बड़े रसदायक एवं अमूल्य हैं। हे प्रभु, तेरी चाल बड़ी सुहावनी है और तेरी वाणी भी बड़ी मधुर है।